ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਕੌਣ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਐਨਡੀਏ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ 38 ਪਾਰਟੀਆਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਈਆਂ ਔਰ ਯੂਪੀਏ ਜਿਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨਵਾਂ ਅਲਾਈਅੰਸ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਇੰਡੀਆ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 26 ਪਾਰਟੀਆਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਈਆਂ ਖੈਰ ਉਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਈ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਸਮੇਂ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਟੇਲ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰਨ ਦਾ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਹੈਗਾ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਗਰੁੱਪ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸੈਂਸੈਕਸ ਇਸੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸੈਂਸੈਕਸ ਰੱਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਹਜੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਗੀਆਂ ਕੁਛ ਟੁੱਟਣਗੀਆਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੋਏਗਾ ਹਜੇ ਸੋ ਲਗਾਤਾਰ ਹੈਡਿੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਇੰਡੀਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਅਪਡੇਟ ਦਿੰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਹੂ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ ਟੂਡੇ ਅੱਜ ਕੌਣ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵਿਚਾਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਨਡੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤਾ ਕਿ 50% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੋਟ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋਏਗਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਏ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਤਹਿਤ 2014 ਔਰ 2019 2014 ਔਰ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਰਿਹਾ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਚੰਗਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅਲਾਇੰਸ ਓਵਰਆਲ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਚੰਗਾ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀਗਾ 2014 ਜਿਵੇਂ 2014 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਆਪਣੇ ਦਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ 282 ਸੀਟਸ ਬੀਜੇਪੀ ਆਪਣੇ ਦਮ 'ਤੇ ਲੈ ਗਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਐਲਾਈਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਔਰ ਬੀਜੇਪੀ ਆਪਣੇ ਦਮ ਦੇ ਉੱਤੇ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ 300 ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਪਾਰ ਕਰ ਗਈ 303 ਅਲਾਇੰਸ ਦੀ 50 ਸੀਟਸ 'ਚ ਮਿਲਾ ਲਈਆਂ ਜਾਣ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਅਲਾਇੰਸ ਸੀਗੀਆਂ ਹੁਣ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਤੇ 303 ਸੀਟਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਕੋਲ ਆਪਣੀਆਂ ਸੀਗਾ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਮੈਜੋਰਟੀ 272 ਦੀ ਹੈ ਸੋ ਦੋਨੋਂ ਵਾਰ 2014 'ਚ 282 282 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ 303 303 ਔਰ ਅਲਾਇੰਸ ਦੀਆਂ ਸੀਟਸ ਟੋਟਲ 353 ਸੀਗੀਆਂ 353 ਸੀਟਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਅਲਾਇੰਸ ਕੋਲ ਸੋ 272 ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੋਨੋਂ ਵਾਰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸੀਗਾ 2014 2019 ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ 2024 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਕਿ ਇੰਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 36 ਪਾਰਟੀਆਂ 38 ਪਾਰਟੀਆਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 20 ਹੈ ਫਿਰ 22 ਹੋ ਗਈਆਂ ਫਿਰ 26 ਪਾਰਟੀਜ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜਿਹੜਾ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦਾ ਅਲਾਇੰਸ ਆ ਪਹਿਲਾਂ 15 ਪਾਰਟੀ ਸੀਗੇ ਇਹ ਗਿਣਤੀ ਵਧਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦ ਆਪਟਿਕਸ ਡੂ ਮੈਟਰ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਡਜ਼ ਮੈਟਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸਿਰਫ ਇਹ ਦੇਖਣਗੇ ਕਿ ਵੇਵ ਕਿਹਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਦੋਨੋਂ ਕੈਂਪਸ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਅਸੀਂ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰੀਏ ਕਿ ਇੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਇਫੈਕਟਿਵ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਐਨਡੀਏ ਵੱਲ ਦੇਖ ਲਈਏ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਦਲ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਲਗਭਗ 2 ਦਰਜਨ ਲਗਭਗ 25 ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਐਸੀ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸੀਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨੋਟ ਈਵਨ ਅ ਸਿੰਗਲ ਸੀਟ ਇਨ ਲੋਕ ਸਭਾ 'ਚ ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਸਭਾ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸੀਟ ਨਹੀਂ ਹੈ 25 ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਆਊਟ ਆਫ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ 25 ਪਾਰਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਬੀਜੇਪੀ ਸਾਈਡ 'ਚ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਔਰ ਹੋਰ 6-7 ਪਾਰਟੀਜ਼ ਐਸੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਜਾਂ 7 ਪਾਰਟੀਜ਼ ਗਿਣ ਲਓ ਐਕਚੁਲੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਸਿਰਫ 1 ਸੀਟ ਹੈ ਸੋ 38 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ 32 ਪਾਰਟੀਜ਼ ਐਸੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ 25 2 ਦਰਜਨ ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੀਟ ਨਹੀਂ ਹੈ 7 ਪਾਰਟੀਜ਼ ਐਸੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਸਿਰਫ 1 ਸੀਟ ਹੈ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਨਲੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੀਜੇਪੀ ਰਹਿ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਇਫੈਕਟਿਵ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੋ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਲੇਕਿਨ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਵੀ ਐਸੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੋ ਡਾਊਟ ਬੜਾ ਇੰਪਰੈਸ਼ਨ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ 2-2 ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਐਂਡ ਪੰਜਾਬ 2 ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨਾਲ ਨੇ ਬਟ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸੀਟ ਸਿਰਫ 1 ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਐਸੀ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਅਸੀਂ NCP ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਟਸ ਉਸ ਤਰਫ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਓਵਰਆਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਈਵਨ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ 44 ਸੀਟਸ ਸੀਗੀਆਂ 2014 44 ਔਰ 52 2019 ਕਾਂਗਰਸ ਕਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੀਟਸ ਲੈਣਗੀ ਇਹ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਹੈ ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੰਬਰ 1 ਚੈਲੇਂਜ ਕੀ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਈਵਨ ਬਿਫੋਰ ਅਲਾਇੰਸ ਵਾਸ ਫੋਰਮਡ ਪਿਛਲੇ ਤਕਰੀਬਨ 4 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸੈਂਸੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕੋਈ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਆਏਗੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਾਂਗੇ ਕਿ ਨੰਬਰ 1 ਚੈਲੇਂਜ ਕੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕੌਣ ਹੋਗਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਕੌਣ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਇੱਕ ਚੈਲੇਂਜ ਹੈ ਬਟ ਨੰਬਰ 1 ਚੈਲੇਂਜ ਹਜੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਉਹੀ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਸੌਰਟ ਆਊਟ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਏ ਇਫ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸਿਜ਼ ਆਰ ਆਇਰਨਡ ਆਊਟ ਨੰਬਰ 1 ਚੈਲੇਂਜ ਇਹੀ ਰਹੇਗਾ ਕਿ ਸੀਟਾਂ ਦਾ ਬਟਵਾਰਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਅਸੀਂ ਸਟੇਟਸ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ
और कांग्रेस के दिल्ली और पंजाब के बड़ा अहम फैसला रहेगा कि सीटों का बंटवारा किदा होएगा। आम आदमी पार्टी 92 MLAs ने उन्होंने पंजाब दे विच, और जलंधर कांग्रेस का गढ़ है, उन्होंने हुणे ही कांग्रेस को हराया। जलंधर के पक्की सीट होंदी सी कांग्रेस की, बहुत घट, पिछले 70 साल का रैकॉर्ड कट के देख लो, इस सेंचुरी के कांग्रेस ही जीती है लगातार। डिफरेंट कैंडीडेट जरूर आते हैं पर जलंधर की सीट उन्होंने पक्की होंदी सी। उस जगह के उत्ते आम आदमी पार्टी उन्होंने जलंधर के हुणे जिहड़ी बाय इलैक्शन हुई है उत्थे हरा दिता। संतोख सिंह चौधरी साहब भारत जोड़ो यात्रा के दरमियान अनफॉर्चुनेटली ही पास्ट अवे, ही वॉज अ सिटिंग मैंबर पार्लीमेंट। और जे कांग्रेस की अज गल करिए तो कांग्रेस भी पिछे नहीं हटेगी, कांग्रेस कहेगी साढ़े को 8 मैंबर पार्लीमेंट ने। सो कांग्रेस 13 के घट तो घट 10 सीटा से मिनीमम कांग्रेस घट तो घट 10 सीटा से लड़ना चाहेगी, और आम आदमी पार्टी भी घट तो घट 10 सीटा से लड़ना चाहेगी। बोथ हैव देर ओन रीजनस, कांग्रेस क्योंकि उन्होंने को स्ट्रोंग प्रेजेंस है, उन्होंने बड़े सारे MLAs की जो असं गल करिए तो कौन नहीं इलैक्शन लड़ना चाहेगा। क्या रवनीत बिट्टू साहब इलैक्शन नहीं लड़ना चाहेंगे? क्या औजला साहब इलैक्शन नहीं लड़ना चाहेंगे? मनीष तिवारी साहब भी तैयारी करके बैठे ने, प्रनीत कौर जी हजे तो वैसे कैप्टन अमरिंदर सिंह की वाइफ, लेकिन फिलहाल तो शायद वह भी तैयारी करन। और बहुत सारे होर पार्टी के जिहड़े लीडर्स ने वह भी सोचणगे कि वारी फिर अजमायश असी भी कर लिए, टिकट सानू मिल जाए। सो कांग्रेस घट तो घट मिनीम 13 के 10 सीटा से लड़ना चाहेगी, क्योंकि कांग्रेस भी इस कांग्रेस को ग्रोथ चाहिए है, कांग्रेस को ग्रोथ चाहिए है। कांग्रेस 52 सीट्स तो नहीं रुकना चाहेगी, एंड वेयर विल कांग्रेस गेट इट्स ग्रोथ फ्रॉम? पंजाब एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है कांग्रेस वास्ते, कांग्रेस इतने लूज नहीं करना चाहेगी। सो जे 10 सीटा के मिनिमम लड़ती है तो कांग्रेस ग्रोथ देख सकती है, या हो सकता है कि पिछली बार की बराबर सीटा हो। जे कांग्रेस 5-6 सीटा से लड़ेगी कांग्रेस से लूज करेगी पंजाब के, कांग्रेस ऑलरेडी हैड 8 सीट्स। जे केजरीवाल साहब को पूछा जाएगा तो केजरीवाल साहब को भी यही पता है कि सब तो बड़ा चांस उन्होंने सीट जितने का सारे इंडिया के कित है, आम आदमी पार्टी अगले 5 साल लॉक हो जाएगा सब कुछ, अनलैस देर इज अ बाय इलैक्शन, दैट्स अ डिफरेंट इशू। अगले 5 साल लॉक हो जाएंगे नंबरस लोकसभा के। सो केजरीवाल साहब हिस बेस्ट बैट इज पंजाब, जिते 13 सीटा ने, आइडियली तो वह भी 13 दिया 13 सीटा से लड़ना चाहेंगे। बट ईवन जे मैं अलायंस की भी गल कर लवा कांग्रेस के नाल, जो सीटों का बंटवारा हों भी है तो मिनीम 10 सीटा की डिमांड होएगी पंजाब के। दिल्ली के भी हालात कुछ वक्रे नहीं होंगे, दिल्ली के और बाकी अलायंस पार्टनर्स भी सवाल खड़ा कर सकते हैं कि मे बी दे वुड ऑल्सो वॉन्ट टू कॉन्टेस्ट। वैसे पिछली इलैक्शन देखे ही है, कल ममता जी कह सकते हैं कि एक अद्धी सीट से मैं लड़ांगी, हु नोज, लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, ओवैसी, कौन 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 दिल्ली के हो सकता है कि बड़े सारे अलायंस पार्टनर्स भी कहें कि सानू एक या दो सीट सानू भी दे दो। बट उन्होंने एक दो सीट की वारी तो बाद जाएगी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों जानगे कि 7 दी 7 सीट से असं इलैक्शन लड़िए। सिमिलर रीजनस, कांग्रेस अपनी टैली वधाना चाहेगी दिल्ली के, उन्होंने लगता है कि घट तो घट 1-2-3 सीटा शायद असं जित जाइए। आम आदमी पार्टी 2014 7 दी 7 सीटा BJP ने जितिया, 2019 7 दी 7 सीटा BJP ने जितिया। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों चाहेंगे कि दिल्ली के असी जरूर कुछ ना कुछ वधिया करिए। इस तों बाद अगे चलो जी उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के कांग्रेस को सिर्फ 1 सीट है, किहड़ी सीट है? रायबरेली की। ईवन अमेठी की सीट जिहड़े आ राहुल गांधी हार गए थे वायनाड के, वैसे उन्होंने मैंबरशिप कैंसल हो गई है। सो कांग्रेस को सिर्फ 1 सीट है उत्तर प्रदेश के, कांग्रेस विल वॉन्ट टू इंप्रूव इट्स टैली इन उत्तर प्रदेश। लेकिन अखिलेश यादव साहब को भी पता है कि उत्तर प्रदेश ही है जिहदे सहारे के उत्ते अगे जा सकते हैं, और बड़ी स्ट्रोंग बैटल होनी है इस बार। BJP का बहुत जोर लगेगा उत्तर प्रदेश के, बहुत ज़्यादा, बिकॉज जे BJP उत्तर प्रदेश के, मैं हुणे तुहानू दस दिंदा कि जे BJP उत्तर प्रदेश के लैस दैन 40 है, समझ लो बहुत मुश्किल हो जाएगा मोदी साहब लई दोबारा सरकार बनाना, बहुत मुश्किल। एनीथिंग लैस दैन 40, 80 दे विचों 40 तो कुछ भी घट है, दे हैव टू बी अबव 60, 60 तो उपर जाना पएगा जे कंफर्टेबल सरकार बनानी है। सो जे BJP बहुत स्ट्रोंगली 80 सीटां ते लड़ेगी, 60 तो उपर नहीं जाएगी तो BJP सरकार बनाना मुश्किल होएगा, 60 तो 50 40 आना शुरू होया, मुश्किलां बहुत वध जाणगियां। एंड एनीथिंग लैस दैन 30, जे BJP दी सीट्स 30 तो घट हैगी उत्तर प्रदेश त गल खत्म हो जाएगी। मैं 2024 दी इलैक्शन के दरमियान जो मैं आंकड़ा नज़र आ रहा है कि BJP दी सीटा 30 है, मैं किसी होर स्टेट की सीट देखने की जरूरत नहीं रह जाएगी। आई विल एज्यूम BJP इज फिनिश्ड ओवर 2024 मोदी साहब दोबारा प्रधानमंत्री बन के नहीं आएंगे। सो उत्तर प्रदेश के जिते एक तरफ जिते BJP का बड़ा स्ट्रोंग होल्ड है उस जगह के उत्ते BJP पूरा जोर लगाएगी। अखिलेश यादव साहब कांग्रेस के नाल सीटों का बंटवारा किस तरह करेंगे, बाकी पार्टीज के नाल किस तरह करेंगे, एक बहुत बड़ा चैलेंज होएगा।
ममता बनर्जी जी नूं पता हैगा कि सिवाय वैसट बंगाल ते होर कोई जगह नहीं उन्हां दी, और पूरी फाइट सी पिछली बार भी, लास्ट टाइम भी असीं देखिया कि 42 सीट्स ने वैसट बंगाल दी, पूरी जबरदस्त फाइट सी, और असैम्बली दे विच भी सेम फाइट है। लेकिन बड़ा सवाल वैसट बंगाल दे इक्को रहेगा, जे असीं गल करिए 2024 दे विच, 2024 दे विच लोक सभा इलैक्शन ते खत्म हो जाणगे, लेकिन 2026 दे विच दोबारा वैसट बंगाल दी असैम्बली इलैक्शन ने। अधीर रंजन चौधरी साहब और बहुत सारे होर कांग्रेस के सीनियर लीडर्स ममता बनर्जी जी ने बहुत बुरा भला कहते हैं, करप्शन तक के एलीगेशन लगाते हैं, और ममता बनर्जी और उन्होंने जोड़े लीडर्स ने लगातार कांग्रेस को बुरा भला कहें। सो जिथे असैम्बली दे विच ते लड़ाई बरकरार है, फिर लोग सभा दे विच कट्ठे किस तरह होणगे कांग्रेस दे वर्करस और जोड़े उन्हें कांग्रेस के लीडर्स ने और ममता बनर्जी, तृणमूल कांग्रेस किदा कट्ठे होणगे, और इधर बीजेपी जी पूरा जोर लगेगा। सो ममता बनर्जी जी नहीं जानगे कि 42 दे विचों मैनू जूनियर पार्टनर बनाया जाए, 20-30 नो, शी वॉन्ट्स टू कंटेस्ट इन ऑल 42, सारियां 42 सीटां ते इलैक्शन लड़ना चाहते हैं, बिकॉज दिस इज़ आर बेस्ट बैट। क्योंकि जिहड़ा नंबर वन इशू है कि सीटां का बंटवारा किस तरह होना, वो नंबर टू इशू दे नाल कनैक्टेड है कि प्रधानमंत्री कौन होएगा, कैबिनेट मिनिस्टर्स की जगह किनू मिलेगी, कौन लीड कौन करेगा इस अलायंस नू, हू विल लीड दिस अलायंस। क्योंकि यूपीए दे विच एक क्लैरिटी सी, यूपीए दे विच और ये जो नवा अलायंस बनया जिन्हों इंडिया कहा जा रहा है, इहदे विच एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है, एवरीवन न्यू एनडीए अलायंस बीजेपी लीड कर रहा है और अज भी बीजेपी ही लीड कर रही है, बीजेपी विल बी कॉलिंग द शॉट्स, बल्कि एनडीए दे विच तुसी ज़्यादा कुछ नहीं देखोगे। लेकिन कांग्रेस दे विच ये जो अलायंस बन रहा है, इहदे विच 26 पार्टीज अलायंस, 26 पार्टीज, हू विल लीड, प्रधानमंत्री कौन अनाउंस करेगा और कैबिनेट मिनिस्टर्स कौन अनाउंस करेंगे। सो एक बड़ा सवाल है, और हर कोई ये चाहेगा कि जिन्ने ज़्यादा उन्होंने कोल मेंबर पार्लियामेंट्स होंगे उन्नी ज़्यादा ताकत उन्होंने अलायंस दे विच मिलेगी। कल नूं जे प्रधानमंत्री दी दौड़ दे विच कौन आना चाहता है, कौन नहीं आना चाहता। बिहार दे विच 40 सीटां ने, नीतीश कुमार जी 5 बार चीफ मिनिस्टर बन चुके ने, ममता बनर्जी जी 3 बार चीफ मिनिस्टर बन चुके ने, दोनों की अभिलाषा यही है, दिस इज़ द लास्ट विश, कहते ना संसार छोड़ने से पहले आखिरी ख्वाहिश क्या है, आई थिंक दिस वुड बी द लास्ट विश के प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठ जाइए। लालू प्रसाद यादव जी भी चाहते थे, हुण तो खैर तेजस्वी यादव उन्होंने बेटे देखेंगे, क्योंकि लालू जी की तो सेहत तुहानू पता बड़ी खराब है, बट ख्वाहिशें कहाँ मरती हैं, ख्वाहिश तो लालू प्रसाद यादव साहब की भी होएगी। खैर नीतीश कुमार साहब भी चाहते ने और ममता बनर्जी जी भी चाहते ने, सो जिन्ने ज़्यादा उन्होंने एम पीज़ होणगे, जिन्नियाँ ज़्यादा लोग सभा दीआं सीट्स होणगीआं, उन्नी ज़्यादा ताकत प्रधानमंत्री की दौड़ चोने ज़्यादा अगे, कैबिनेट के वधिया प्लम पोजिशन्स, जबरदस्त जिहड़े पोर्टफोलियोज़ ने, कोई छोटा मोटा मिनिस्टर ऑफ स्टेट नहीं, वधिया पोर्टफोलियो, चाहे फाइनेंस मिनिस्ट्री है, डिफेंस मिनिस्ट्री है, हेल्थ मिनिस्ट्री है, जो वधिया पोर्टफोलियोज़ जो उन्होंने चाहिए होंगे, फॉरन मिनिस्टर का पोर्टफोलियो आई थिंक वो सब ये देख रहे होंगे। और जे असी गल करिए महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र होर ज़्यादा चैलेंज आएगा, क्योंकि महाराष्ट्र के 48 सीट्स ने, और उन्होंने 48 सीट्स के किस तरीके दे नाल बंटवारा होएगा, बिकॉज पिछली बार असी सारे जानते हैं कि शिवसेना और बीजेपी का अलायंस है, शिवसेना मिनीम जिन्ने उन्होंने मैंबर पार्लीमेंट ने डेफिनेटली मंग करे करे, तो हो नहीं सकता कि सिटिंग मैंबर पार्लीमेंट जिन्ने है उस तो भी घट सीटा तो महाराष्ट्र के बन जा शिवसेना। सो शिवसेना चाहेगी कि उन्होंने 48 सीट्स मिनीम 25 सीटा तो चाण गई, कोशिश उन्होंने होएगी कि 30-35 की डिमांड की जाए। शरद पवार साहब लहू लुहान होए ने, इस वेले शरद पवार साहब जरूर जाएंगे कि 30-35 सीटा वो भी कॉन्टेस्ट करन। और कांग्रेस वंस अगेन जूनियर पार्टनर, कांग्रेस गेन कितों करेगी, वेयर विल कांग्रेस गेन। सो ये बड़ा अहम सवाल है, क्योंकि कांग्रेस वास्ते जो गेन करना है, क्या कांग्रेस राजस्थान दब्बी सीटा क्लीन स्वीप से पिछली बार बीजेपी को, गुजरात दब्बी सीट्स रोज अ क्लीन स्वीप, ऑल 26 सीट्स गुजरात दी सारिया क्लीन स्वीप उन्होंने की, क्या मध्य प्रदेश गेन करना है, छत्तीसगढ़ के ज़्यादा कुछ है नहीं गेन करन दे वास्ते। और असी सारे जानते हैं कि जे असी गल करिए आंध्रा प्रदेश वाईएसआर जिहड़े हैगे ने रेड्डी साहब पूरा डोमिनेट करनगे आंध्रा प्रदेश नूं। उड़ीसा असी सारे जानते हैं कि उत्थे नवीन पटनायक साहब डोमिनेट करनगे, और तेलंगाना दे विच BRS इज़ वेरी स्ट्रोंग, एंड वी डोंट नो BRS क्या, क्योंकि उत्थे भी वो देखणगे स्टेट इलैक्शन या होर बड़ा कुछ देखना है, के कविता जी दे खिलाफ एलीगेशन बड़े सीरीयस ने, लिकर स्कैम जो दिल्ली दे विच होया सीगा उहदे विच असी सारे जानते हैं कि उहदे विच ऑलरेडी मनीष सिसोदिया साहब जेल च ने, होर बड़े सारे लोग इस वेले जेल च ने, उन्हां नूं जमानत नहीं मिल रही। के कविता जी राउत साहब की डॉटर जिहड़े आ, की उन्हां नूं छड्डिया जाएगा नहीं छड्डिया जाएगा, वह किस तरह का अलायंस बनता है
वो हजे देखना है। BSP किस तरफ जाती है ये भी हजे असी अलायंस देखना है। लेकिन मैं इतने एक चीज़ होर जरूर हाईलाइट करना चाहना है कि जिथे छोटिया पार्टीज़ का अपना बड़ा महत्व होंदा है। बहुत सारिया पार्टीज़ तो जिदा हुण मैं दोबारा NDA वाल आ रहा, बहुत सारिया पार्टीज़ उन्हां कोल नॉर्थ ईस्ट है। नॉर्थ ईस्ट दीआं जे सारिया स्टेट्स असी देख लईए, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, मणिपुर, सिक्किम, तकरीबन 25 सीट्स ने उस नॉर्थ ईस्टर्न बैल्ट दे विच, देयर आर अप्रोक्सीमेटली 25 सीट्स। और BJP अपना होल्ड उत्थे काफ़ी वधा रहा है, लेकिन हाल ही मणिपुर के वायलेंस हुई है, उहदे कारण सरकार के उत्ते सवाल भी बड़े इस समय खड़े हो रहे हैं। बिकॉज और उहदा असर किते ना किते कल्ला मणिपुर के नहीं होएगा, जो इंसीडेंसिस हो रहे हैं, जो ओपोजिशन इसकी वेव बना गई, ओपोजिशन को मौका है। मणिपुर के डबल इंजन की गल करते हैं BJP लगातार, मणिपुर के चीफ मिनिस्टर बीरेन सिंह और इधर सेंटर के भी BJP की गवर्नमेंट है, सो क्या वो कुछ सवाल खड़े कर सकती है। और दूसरी तरफ ब्रिजभूषण शरण सिंह, हालांकि बेल उन्होंने मिल गई है, लेकिन जो चार्जशीट के बड़े सीरीयस एलीगेशनस ने। और हरियाणा के बाबा जिहड़ा गुरमीत है जिन्होंने 20 साल की सज़ा हुई थी, उन्होंने 7वीं बार पैरोल मिल गई है, 7th time ही इज़ गॉट पैरोल। क्या इन सारिया चीज़ों टाइप करके जो BJP का नारा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, क्या ओपोजिशन उन्होंने टारगेट कर सकेगी? विल दे बी एबल टू क्रिएट अ वेव? इस बार स्ट्रैटेजी की होएगी ओपोजिशन की? क्योंकि जे असी ध्यान दे नाल देखिए एज वी स्पीक, ना तो BJP के खिलाफ कोई वेव है और ना ही वो हक च है। देयर इज नो वेव एज ऑफ नाउ, ठीक है, सब अपना अपना काम कर रहे हैं। और मैं इतने भी जरूर कर देव जिक्र कि होंगे की सगा इन द पास्ट के जड़िया चीज़ों के उत्ते BJP स्ट्रोंग है, सो सम हाउ कांग्रेस वुड गैट ट्रैप्ड, BJP वुड ब्रिंग कांग्रेस ऑन देयर ओन टर्फ विच दे आर वेरी स्ट्रोंग। फॉर एग्जाम्पल चौकीदार चोर है, चौकीदार चोल है, रफाल डील में घोटाला हो गया, कहते रहे 2019 तो पहला राहुल गांधी जी, लेकिन कुछ नहीं होया, कुछ नहीं हुआ, नथिंग हैपन, होर ज़्यादा स्ट्रोंग हो गई BJP। उस तो पहला 2014 सर्जिकल स्ट्राइक या होर बड़ी सारी चीज़ों के उत्ते सवाल खड़े करन दा खमियाजा राहुल गांधी साहब नूं भुगतना पिया। हिंदुत्व का जिहड़ा कार्ड है, धर्म भी असी हिंदू कम्यूनिटी जिहड़े हैगे है, राम मंदिर तो उन्होंने एजेंडे लिखिया सीगा और अगले साल वो भी बाहर आ जाना है कि 2025 दे विच राम मंदिर भव्य राम मंदिर बन के जी मुकम्मल हो गया, लो जी असी तुहानूं कम्यूनिटी दे सामने रख दिता हैगा, जो वादा किया सी वो पूरा किया। सो बड़ी कोशिश की थी राहुल गांधी जी ने भी और अरविंद केजरीवाल साहब, ममता बनर्जी जी ने भी, फॉर दैट मैटर बड़ा कुछ होया बंगाल दे विच, बड़े सारे मंदिर विजिट कर रहे हैं, बहुत सारे मंदिर राहुल गांधी जी ने भी विजिट किए और बहुत सारे हनुमान जी के मंदिर जिहड़े ने वो केजरीवाल साहब भी जाते रहे। लेकिन जो स्ट्रेंथ हैगी है कितना कितने वो 2014-2019 के स्ट्रेंथ उन्होंने कोल ही रही, हुण किस तरह वेव बनाएगी ओपोजिशन ये भी एक बड़ा चैलेंज है ओपोजिशन के सामने। BJP के खिलाफ बड़ा कुछ है उन्होंने कोल, अज जॉब्स ही असी गल करिए, जॉब्स के भी बड़े बड़े सारे सवाल ने, जॉब मार्केट इन्नी स्ट्रोंग नहीं है, अज क्राइम के कारण बहुत सारे लोग तुसी देखिया ही है, फिर कितना कितने जी वॉयलेंस होंगी है जो असी मणिपुर के भी देख रहे हैं, इस तो पहला भी डिफरेंट स्टेट्स देख रहे हैं, उन्होंने भी एक एजेंडा ओपोजिशन जी है वह बना सकती है। लेकिन जे अज सारे ओवरऑल सिनेरियो नूं देखिए, नाओ आई विल गिव माई नंबरस हेयर कि नंबरस मैनू कितने खड़े नज़र आ रहे हैं। नंबर असी बहुत सारिया चीज़ों के आधार पर देखते हैं कि पास्ट परफॉर्मेंसिस जी भी देखते हैं, किस किस जगह के उत्ते BJP जी 2 लख, 3 लख, 4 लख या उस तो भी ज़्यादा मार्जिन के नाल BJP जीती है। अज ओपोजिशन के जगह के उत्ते वीक है या ओपोजिशन कितने कितने स्ट्रोंग है, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि युद्धवीर जी तुम नंबर किस तरह कढ़ते हो। देखो ये कोई दो राय नहीं है कि अज जे मैं पंजाब की गल करा, 13 सीटा ने पंजाब दिया, क्या BJP 13 के 10 भी जित सकती है? देर इज़ नो वे। ईवन अकाली दल के नाल अलायंस भी हो जाए, BSP के नाल भी अलायंस हो जाए, तो भी 13 चो 10 सीटा नहीं जितेगी, ये सानू पता है, ऑलरेडी पता है। कांग्रेस जिहड़े मर्जी अलायंसिस कर लवे, 80 सीटा ने उत्तर प्रदेश दियाँ, देर इज़ नो वे कि कांग्रेस जी है वो 20 सीट्स भी जितेगी, देर इज़ नो वे, वी ऑलरेडी नो। नंबर की होएगा कांग्रेस का? 1 सीट है इस वे कांग्रेस को, 0-5। मैं 10 सीटा भी नहीं देवगा कांग्रेस में, जो मर्जी अलायंस बना लवे कांग्रेस, जो मर्जी कांग्रेस को अलायंस बना ले, जो मर्जी कर, अनलेस वेव आए, वो फिर मैं कल गल करांगा। एज वी स्पीक कोई वेव नहीं है कांग्रेस की इन्नी बड़ी, हाँ कल आ जाएगी तो इसलिए असी पोलिटिकल सेंसेक्स नाम रखे है, फिर मैं भी नंबर चेंज करांगा। अच्छ तमिलनाडु के BJP 5 सीटा भी नहीं जित सकती, जो मर्जी कर ले, BJP मोस्ट लाइकली दिल ड्रॉ अ ब्लैंक अगेन, बिकॉज इन्हों का जो अलायंस पार्टनर आ AIADMK भी बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग नहीं है, DMK इज़ वेरी स्ट्रोंग, AIADMK खासकर जयललिता जी तो बाद 2014 शानदार कारगुजारी,
AIADMK. Lekin suwa 2019 it's DMK and this time again it will be DMK all the way. So ਜੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ 39 ਸੀਟਸ ਦੀ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ 5 ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀਆਂ ਦੇ ਕੁਡ ਡਰਾ ਬਲੈਂਕ ਅਗੇਨ ਸੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 0 ਟੂ 2 ਸੀਟਸ ਦਿੰਦਾ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ 0 ਟੂ 2 ਸੀਟਸ ਕੋਈ ਰੀਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ 5 ਜਾਂ 10 ਸੀਟਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਉੱਥੋਂ ਜਿੱਤੋਗੀ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ 'ਚੋਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚਮਤਕਾਰ ਐਸਾ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਜੇਪੀ ਕੁਡ ਅਗੇਨ ਡਰਾ ਬਲੈਂਕ ਬੀਜੇਪੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਏ ਫਿਰ ਤਾਂ ਮੈਥ ਹੀ ਸਾਰਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਫਿਰ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਸਾਡਾ ਜੋ ਅਨੈਲਿਸਿਸ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੇਰਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਏ 15 ਸੀਟਾਂ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤ ਜਾਏ ਫਿਰ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੇਵ ਆ ਰਹੀ ਹੋਏਗੀ ਜਾਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਵੀ ਰੀਡ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਵੀ ਵਿਲ ਬੀ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਰੀਡ ਦੈਟ ਵੇਵ ਕਿ ਨਹੀਂ ਟਰੈਂਡ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੋਦੀ ਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਟਰੈਂਡ ਆ ਰਿਹਾ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਲ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਰਟੀਕਲਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੀ ਉੱਥੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੀ ਜਿਤੇਨ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਨੇ ਪਰ ਜਿਤੇਨ ਮਾਨ ਜੀ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਜਾਣ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲੈਣ ਜਿਤੇਨ ਮਾਨ ਜੀ 40 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਵੇ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਵਿਨ ਈਵਨ 5 ਸੀਟਸ ਅੱਜ ਮੈਂ 0 ਦੇ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸੀਟ ਸਰ ਯੂ ਵਿਲ ਡਰਾ ਬਲੈਂਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ 1-2 ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਸੀਟਸ ਦੇ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤਾਂ 0 ਹੋਏਗੀ ਜਾਂ 1 ਹੋਏਗੀ 0-1 ਸੀਟਸ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੋਸਟ ਲਾਈਕਲੀ 0 ਸੀਟ ਹੈ ਚਿਰਾਗ ਪਾਸਵਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ ਨੇ ਐਨਡੀਏ ਦੇ ਨਾਲ ਲੇਕਿਨ ਚਿਰਾਗ ਪਾਸਵਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਡਬਲ ਡਿਜਿਟ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿੱਤ ਜਾਣਗੇ ਸੋ ਮੋਰ ਔਰ ਲੈਸ ਸਾਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਗੁਜਰਾਤ ਲੈ ਲਓ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕਾਂਗਰਸ ਜੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਮੈਂ 0-4 ਸੀਟਸ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ 10 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਏਗੀ ਫਿਰ ਸਮਝ ਲਓ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਦੇਖਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਜੇ 10 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਏਗੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ 0-2 0 ਜਿੱਤੇਗੀ ਜਾਂ 2 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤੇਗੀ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਵੇ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਚਾਹੇ MLAs ਹੈ ਸੌਰਾਸ਼ਟਰ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਵੇ ਕਿ ਜੀ ਉਹ 5-10 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤ ਜਾਣਗੇ ਸੋ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀਆਂ 4 ਸੀਟਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੀਜੇਪੀ ਪਹਿਲਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਹੁਣ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ 2-2 ਸੀਟਸ ਮੈਂ ਦੇ ਰਿਹਾ 2 ਦਾ 0 ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਬੀਜੇਪੀ ਔਰ ਕਾਂਗਰਸ 2 ਦਾ ਕਿਸੇ 0 ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਜਾਂ 2 ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਘੋਲਟ ਫੇਰ ਸੀਟਾਂ ਹੀ 4 ਨੇ ਦੇਰ ਓਨਲੀ 4 ਸੀਟਸ ਇਨ ਹਿਮਾਚਲ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਥੇ ਅਰਥਮੈਟਿਕ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਮੋਰ ਔਰ ਲੈਸ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨੰਬਰਸ ਪਲੱਗਇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮੋਰ ਔਰ ਲੈਸ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਖੜੀ ਹੈ ਇਸ ਸਮੇਂ ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਸਟੇਟ ਵਾਈਜ਼ ਜਦੋਂ ਪਲੱਗਇਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੀਟਸ ਸੋ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਅਤੇ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਅੰਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਹੁਣ ਦੇ ਤਾਜ਼ਾ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਮੈਂਟਮ ਬਣ ਗਿਆ ਔਰ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਤਕਰੀਬਨ ਸਭ ਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟੇਬਲ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਹੈਜ਼ ਟੇਕਨ ਅ ਬੈਕ ਸੀਟ ਹਾਲਾਂਕਿ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਭਾਰਤ ਜੋੜੋ ਯਾਤਰਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਵੀ ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੋਰਨ ਟੂਰਸ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ ਤਾਂ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਹੁਣਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਬੀਂਗ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸਡ ਐਜ਼ ਦ ਨੈਕਸਟ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਊਯਾਰਕ 'ਚ ਵੀ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਡਨ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਬੀਂਗ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸਡ ਐਜ਼ ਦ ਨੈਕਸਟ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਲੇਕਿਨ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਜ਼ ਟੇਕਨ ਲਿਟਲ ਬਿਟ ਆਫ ਬੈਕ ਸੀਟ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਇਸ ਲਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਸੈਪਟੇਬਲ ਨੇ ਕਿ ਈਵਨ 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਖੁਦ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣੇ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖੁਦ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਸੋ ਬਾਕੀ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਲਚਕ ਦਿਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਮੈਂ ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਬਾਰੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਨੂੰ ਖੁਦ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਏਬਰੇਲੀ 'ਚ ਜੇ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਜੀ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਨੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕੁਛ ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਯੈਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਬਟ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਉਣਗੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਸੋ ਓਵਰਆਲ ਮੋਮੈਂਟਮ ਹੈ ਔਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਐਸਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਰੱਖਿਆ ਅਲਾਇੰਸ ਦਾ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਸਮਾਰਟ ਮੂਵ ਹੈ ਆਈ ਮਸਟ ਸੇ ਦਿਸ ਦੈਟਸ ਅ ਸਮਾਰਟ ਮੂਵ ਬਾਏ ਦਾ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਯੂਪੀਏ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਮੁਕਤ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਲੋਗਨਸ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਬਟ ਇੰਡੀਆ ਚਾਹੇ ਉਹ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਅਲਾਇੰਸ ਹੈ ਡੀ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੋਈ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅਜੇ ਤਾਂ ਨਾਮ ਵੀ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜੇ ਐਬਰੀਵੇਸ਼ਨ ਦਾ ਫੁੱਲ ਫੋਰਮ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਅਜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੜ ਰਿਹਾ ਬਟ ਇੰਡੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅਲਾਇੰਸ ਦਾ ਨਾਮ ਦੈਟਸ ਅ ਮਾਸਟਰ ਸਟ੍ਰੋਕ ਉਸ ਇਟਸ ਅ ਗੁੱਡ ਸਟਾਰਟ ਇਟ ਇਜ਼ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਗੁੱਡ ਸਟਾਰਟ ਲੇਕਿਨ ਓਵਰਆਲ ਨੰਬਰਸ 200-250 200-250 ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਨੰਬਰ ਅੱਜ ਗਿਣ ਰਿਹਾ 200-250 ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਲਈ 272 ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਐਜ਼ ਵੀ ਸਪੀਕ 272 ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੂਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਪਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੂਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੋਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੂਰ ਸੀਗਾ 175-225 ਸੀਗੇ ਜੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬਟ ਦੇ ਮੂਵਡ ਅਪ ਮੋਮੈਂਟਮ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ 200-250 ਦਾ ਅੰਕੜਾ 200-250
बीजेपी एंड अलाइज जिहड़े हैगे ने ओ जो पिछली बार टोटल सीगा इन्हां दे 353 सीगा ओ अज मैं 50 सीट्स उहनां दीआं लगभग माइनस कर रहा मिनिमम 50 सीट्स थल्ले जा सकदे ने और बीजेपी और उहदे अलाइंस नूं मैं दे रहा 250 तों लै के 300 दे विच विच बीजेपी और उहदे अलाइंस नूं कह रहा 50 सीट्स मैं मिनिमम इन्हां दीआं घटा रहा देर दिल डेफिनेटली लूज सीट्स क्योंकि बिहार दे विच अलाइंस टुट गया इन्हां दा पंजाब दे विच अलाइंस इन्हां दा टुट गया हैगा महाराष्ट्र दे विच अलाइंस जिहड़ा इन्हां दा ब्रेक हो गया और मैं इत्थे जरूर कह देवां कि कल ही कोई गल कर रहे सीगे कि जी जिहड़ा आम आदमी पार्टी उहदे कोल एक सीट है किसी तरफ चला जाए ऐसा नहीं है जी आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जे इन्हां दा जो मैं बार बार कह रहा कि जे इन्हां दा सीटां दे बंटवारा हो गया बिकॉज दैट्स द बिगेस्ट हर्डल जे सीटां दे बंटवारा हो गया और ये मन गए कि असीं इकट्ठे मिलकर लड़ाई लड़नी है दैन आम आदमी पार्टी एंड कांग्रेस विल बी अ वेरी फॉर्मेडेबल फोर्स इन 25 to 30 सीट्स स्टार्टिंग फ्रॉम हिमाचल हरियाणा दिल्ली पंजाब विल बी वेरी स्ट्रोंग फोर्स और कितने ना कितने राजस्थान मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ और गुजरात गोवा इन सारे एरियाज के भी कितना कितने चंगी मदद मिल सकती है स्ट्रोंग अलायंस होएगा इन्हों का जो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस या बाकी पार्टी सारी अलायंस बना लें हूँ तुम अंदाजा लगाओ कि पंजाब के जे 13 सीटा पंजाब दियां 13 सीटा के उत्ते जे आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर जे सीटा का बंटवारा हो गया मिलकर इलैक्शन लड़ते हैं आई कैन से दैट ईजीली जे मिलकर इलैक्शन लड़ते हैं तो 8 to 9 सीटा तो मिनीम आ सकती है इन्हों दी एंड आई वोंट बी सरप्राइज के डबल डिजिट्स पहुँच जाती है 13 to 10 सीटा ये लोग जीत जाते हैं इन्हों का मुकाबला करना इन्ना आसान नहीं होएगा खैर वाई मीडिया पोलीटल सेंसक के अच्छे इन्ना ही सीट्स का मैं नंबर थोड़े ना शेयर कर दिता है ओपोजिशन का जो लाए सू 250 दैट्स अपर लिमिट लोअर लिमिट उन्हों की मैं 200 दे रहा 200 to 250 200 to 250 और बीजेपी और अलायंस जोड़े ने 250 to 300 क्योंकि सीट्स उन्होंने लूज कर लिया पिछली बार 353 सगिया सो 50 सीटा जी मैं उन्होंने इस वे पूरी मिनीमम जीडिया कटदियाँ नज़र आ रही